ऐसा जो काम आए बिल्कुल फ्री बिट टू सर से जय हिंद दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में इस वीडियो में हम सीखेंगे कि पानी में गया हुआ सेट बारिश में भीग गया तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए मोबाइल के साथ सबसे पहले आपको क्या छेड़ना है मैं आपके सामने एक लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ अभी अभी मेरे पास कस्टमर आया है एक इसको मैंने टाइम दिया आधे घंटे का क्या कहना है कि ये कल पानी में गिरा है पानी में निगरा बारिश में बिगा मतलब तो पानी तो गया ही है डिस्प्ले इसकी टूटी हुई है आगे से हो सकता है इस तरफ से पानी इसके अंदर जा चुका हो इसकी डिस्प्ले ब्लैंक आ रही है बाकी ये वाइब्रेट कर रहा है सेट ऑन है कॉल भी आ रही है इस पर वो मैं चेक कर चुका हूँ मगर ये डिस्प्ले नहीं आ रही है दोस्तों इसके डिस्प्ले इस नहीं आ रही तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करें ऐसी बातें लाइव हम देखते हैं कि इसमें किस तरीके से ये प्रॉब्लम ठीक हो सकती है हम इसे ठीक कर भी पाएंगे या नहीं तो हम निकाल लेते हैं इसके पैनल को इसका बटन टूटा हुआ है तो कस्टमर ने ये कुछ ऐसा जुगाड़ कर रखा है कस्टमर ने खुद से कोई जुगाड़ किया हुआ है इसका हम फिलहाल उसे नहीं चढ़ेंगे हमें सेट को डिस्प्ले में देखना है डिस्प्ले में क्या प्रॉब्लम आ रही है अगर डिस्प्ले इसकी पूरी चलेगी होगी तो डिस्प्ले चेंज होगी वैसे हम पहले सर्विस करके चेक कर लेंगे और दोस्तों कभी भी सर्विस आप करने के लिए कस्टमर को बोलो तो पहले ही पैसे तय कर लिया करो नहीं तो बाद में फिर थैंक यू मिलता है थैंक यू थैंक यू से भैया दुकान के किराए नहीं दिए जाते थैंक यू से घर नहीं चलता है ना अब समझदार है दोस्तों पहले तय कर लीजिए डिस्प्ले आ जाती है रिपेयर करने से सर्विस करने से तो मैं इतने पैसे लूँगा अदरवाइज आपकी डिस्प्ले तो चेंज हो गई होगी बाद में ये पूरा टूटा हुआ दोस्तों इसका पैनल कोई नहीं हमें उसे नहीं छेड़ना अब दोस्तों हमें आ जाना है मदरबोर्ड पर हम सबसे पहला काम हमारा क्या होगा कभी भी हमारे पास पानी में गिरा हुआ एक रिसेंटली जो पानी गिर जाता है जो मोबाइल हमारे पास एकदम से आया पानी में गिर के या बारिश में भीग के तो आप सबसे पहले उसकी बैटरी रिमूव कर दीजिए ताकि करंट आप करंट का फ्लो बंद कर दीजिए मदरबोर्ड से वो कैसे होगा बैटरी का पत्ता आप निकाल दीजिए और चार्जर तो कभी भूल कर भी मत लगाना दोस्तों अगर पानी में गिरा हुआ सेट है या फिर बारिश में भीगा हुआ सेट है दोस्तों सबसे पहले इसकी आप निकाल लीजिए बैटरी और ये बैटरी पे कहीं टेप वेप मार के जंपर वगैरह करके जुगाड़ किया हुआ है ये वॉल्यूम पत्ते के जंपर वगैरह मार रखे हैं तो कोई नहीं हमें ने पत्ता निकाल लिया बहुत है इसका ये सेंसर पत्ता तो निकाल ही लेंगे ये निकल जाएगा ज़्यादा टेंशन वाला काम बाद में छेड़ेंगे दोस्तों जब कस्टमर से कुछ बात हो जाएगी पैसों की अब इसका हम पत्ता देखेंगे ये डिस्प्ले का पत्ता है इसका और ये दोस्तों बिल्कुल सही है ये वैसे ज़्यादा पानी इसके अंदर गया नहीं है लग नहीं रहा बार बार हो सकता है डिस्प्ले के अंदर बाहर से चला गया वो पानी ये चार्जिंग का पत्ता होता है दोस्तों ये डिस्प्ले का पत्ता है अब इसको आप लगा दीजिए सेट ऑन हो चुका है दोस्तों मगर डिस्प्ले इसकी नहीं आई है तो इसका फ़ोल्डर ही डालना पड़ेगा इधर उधर से कुछ प्रेस करके देखते हैं कुछ भी नहीं दोस्तों फ़िलहाल टेंशन नहीं लेनी है हमको हम क्या करेंगे दोस्तों इसमें हीट मार के देख लेते हैं थोड़ी थोड़ी ज़्यादा नहीं थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की कोई मॉइस्चर वगैरह हो तो वो आपका निकल जाए डिस्प्ले के अंदर पानी गया है दोस्तों कैसे पता चलेगा इसका जो कैमरा है कैमरे के लेंस के ऊपर आप देख सकते हैं भाप जम गई है हमने अभी हीट मारी है तो भाप इसके ऊपर आ गई है कैमरे के ऊपर देख सकते हैं सफ़ेद सफ़ेद हो गया है तो इसका मतलब डिस्प्ले के अंदर पानी गया है यहाँ से डिस्प्ले के नीचे पानी है जब तक पानी रहेगा जब तक डिस्प्ले इसकी आएगी नहीं क्योंकि लाइट के पत्ते पे वो शॉर्ट करके रखेगा पानी लाइट के पत्ते को तो हमें क्या करना पहले नीचे की तरफ ही धीरे धीरे हीट मारते रहना है एक एक मिनट बाद आप हीट मार लीजिए इसमें डिस्प्ले का पत्ता भी रिमूव है और बैटरी भी रिमूव है ये आपको दोनों चीज रिमूव कर रिमूव रखनी है डिस्कनेक्टेड रखनी है मदरबोर्ड से अगर थोड़ी सी लाइट अगर दोस्तों आ जाती है ना तो फिर हम इस डिस्प्ले को रिपेयर कर सकते हैं आराम से अभी तक तो कोई रिस्पांस नहीं है अगर हमें बोर्ड एकदम क्लीन दिख रहा है ना दोस्तों इस पर कहीं पानी नहीं नज़र आ रहा है तो आपको बोर्ड नहीं छेड़ना बिल्कुल भी प्रॉब्लम इसके इसके डिस्प्ले में ही है डिस्प्ले चेंज करेंगे ओके रिपोर्ट एकदम सही फोल्ड इसका लगाते ही डिस्प्ले आ जाएगी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कस्टमर से आप बता दीजिए कि इसकी डिस्प्ले ख़राब है बाकी इससे ज़्यादा हमें काम नहीं करना कि कई बार है ना क्या होता है कई शॉप पर जो बिगनर्स होते हैं नए नए सीखने वाले वो भाई क्या करते हैं वो जाली वाली निकाल के इसकी और इस पर हीट वीट मार देते हैं कहीं से डिस्प्ले उठ उठ के आ जाएगी डिस्प्ले ऐसी नहीं भी है डिस्प्ले ख़त्म हो चुकी है ख़राब हो चुकी है तो ये आपके बोर्ड बोर्ड पर हीट मारने से बोर्ड ख़राब हो जाएगा डिस्प्ले नहीं आएगी आपकी ठीक है दोस्तों इससे कस्टमर से हम बात कर लेते हैं अगर ये कहेगा डिस्प्ले डालने के लिए तो हम इसको फोल्डर का प्राइस बता के इससे फिर हम चेंज कर लेंगे इसमें बस इतना ही काम कर सकते हैं दोस्तों आप इससे ज़्यादा मत करना बिल्कुल मत करना कुछ भी कोई चीज़ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है चार्जिंग पे भी ये वाइब्रेट हो रहा है और ये ऑन करने पर भी वाइब्रेट हो रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही इसमें ये वाइब्रेट हो रहा है आराम से इसमें सिर्फ़ और सिर्फ इसकी डिस्प्ले गई है कस्टमर की बाकी ज़्यादा जा, ज़्यादा आप ना छेड़ें तो ज़्यादा अच्छा है बोर्ड को छेड़ना नहीं है बिल्कुल भी मत छेड़ना क्योंकि बोर्ड एकदम साफ अगर इसमें कहीं पानी दिखता तो हम छेड़ते मगर इसमें पानी कहीं भी नहीं है तो इसका फोल्डर ही गया है फोल्डर दूसरा डालेंगे दोस्तों एकदम ओके रिपोर्ट हो जाएगा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर इसके डिस्प्ले खोल के देखते हैं तो दोस्तों ये जो चटक आ रखी है ना इसकी इतनी ये और ज़्यादा चटक सकती है कस्टमर से बात करके आप डिस्प्ले खोलें वरना कस्टमर बाद में कहेगा मेरी डिस्प्ले तो ऊपर से थोड़ी सी टूटी हुई थी आपने पूरी तोड़ दी तो बोलते ना कि आवेल मुझे मार वाली कहानी हो जाएगी इसलिए पहले कस्टमर से बात कर लीजिए आप बाद में इसे खोल के देखते हैं इसकी डिस्प्ले ही चेंज होगी दोस्तों और कोई इलाज इसमें नहीं है अब इसकी डिस्प्ले ख़राब है या नहीं है दोस्तों इसका चेक करने का एक तरीका है